बाकी तो बैठो यार। अरे रवि भाई भीड़ देख के मजा आ रहा है। वो दिन याद आ गया ना, एक साथ बोलोगे यार भाई नहीं, अभी पहुंच रहे हैं लड़के, बहुत रास्ते में हैं। वैसे तो इन्हें गाड़ियों को रख के पैदल चलते ना, उसमें मजा आता है। हाँ सही है बहन, आराम से जैकी कोई गाड़ियों को रख के पैदल चले तो उसमें ठीक रहेगा। अभी क्या इसका पता नहीं है ना कहाँ चलेगा, अगर लोग वहाँ पे लेने चलते हैं ना तो